अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर नाज़िया, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज हम बात करेंगे हिकअप्स के बारे में, हिचकी के बारे में। आज मैं आपको 10 होम्योपैथी की बेस्ट मेडिसिन्स के बारे में बताऊंगी जो कि कॉजेज़ को देखते हुए और सिम्टम्स को देखते हुए हम पेशेंट को देते हैं और वो उसकी हिचकी ख़त्म हो जाती है। तो आप भी अपने अकॉर्डिंग देखिएगा कि जो सिम्टम आपके अंदर मैच करे सिर्फ वही मेडिसिन आपको लेनी है। चलें शुरू करते हैं। नंबर 1 पर है इग्नेशिया। इग्नेशिया 30 पोटेंसी में यूज़ की जाती है। ये उस वक्त इस्तेमाल की जाती है अगर के तंबाकू नोशी की वजह से हिचकी आई हो। ऐसे पेशेंट को जो कि सिगरेट ज़्यादा पीते हों या फिर हुक्का वगैरह पीते हों, तंबाकू का इस्तेमाल करते हों, अगर इनको हिचकियों का प्रॉब्लम है और कुछ दिन हो गए हैं, तो आपको इस्तेमाल करना चाहिए इग्नेशिया 30 सुबह, दोपहर, शाम, तो हिचकी ख़त्म हो जाएगी। नंबर 2 पर है साइक्लामेन 30। प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली हिचकी। अगर प्रेग्नेंट लेडी को हिचकी आती है और इस प्रॉब्लम से वो परेशान है तो साइक्लामेन 30 लें, सुबह, दोपहर, शाम, एक एक दो दो ड्रॉप, तो आपकी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। नंबर 3 पर है मैकफॉस 30। बगैर किसी ज़ाहिरी सबब के हिचकी का आना, मतलब कॉज़ आपको पता ही नहीं है, कोई ख़ास कॉज़ नहीं है, बस यही सिम्पटम है कि हिचकी आई जा रही है और किसी तरह जा नहीं रही, तो फिर आप मैग्नीशियम फॉस्फोरिकम मतलब मैगफॉस 30 सुबह, दोपहर, शाम, एक एक दो दो बूंद ले सकते हैं। नंबर 4 पर है साइक्यूटा 30। शदीद और आवाज़ वाली हिचकी जिसके साथ बहुत ज़्यादा खिंचाव पड़ रहा हो मसल्स में और साथ साथ गैस का इखराज भी बहुत हो रहा हो, अगर ये सिम्टम है तो आपको साइक्यूटा 30 सुबह, दोपहर, शाम लेनी है। आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। नक्सवोमिका 30। अगर आपके मैदे की प्रॉब्लम की वजह से डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब है, उसकी वजह से अगर हिचकियों का प्रॉब्लम है, आपने ज़्यादा खा पी लिया है, आपको कॉन्स्टिपेशन भी है, अगर इस तरह के सिम्टम्स हैं तो नक्सोमिका 30 आप लेंगे, सुबह, दोपहर, शाम, आप ठीक हो जाएंगे। नंबर 6 पर है एथ्यूज़ा 30। अगर दौरे वाली हिचकी है या फिर मलेरिया के मरीज़ों को जब शदीद हिचकी की अगर कंप्लेन हो जाए तो फिर उनके लिए एथुज़ा 30 मेडिसिन सुबह, दोपहर, शाम, एक एक दो दो ड्रॉप लेंगे। नंबर 7 पर है हायोसाइमस 30। ये ख़ास इस सिम्टम के लिए कि अगर ऑपरेशन हुआ है, किसी की सर्जरी हुई है, उसके बाद अगर हिचकी शुरू हो गई है तो ये मेडिसिन दें और आप पेशेंट की हिचकी ख़त्म कर पाएंगे फ़ौरन से। नंबर 8 पर है हाइड्रोसायनिक एसिड 30। अगर किसी भी तरीके से हिचकी नहीं जा रही, आपने हर कोशिश कर ली हर तरीके का, तो आपको चाहिए कि ये मेडिसिन लें, क्योंकि इसकी सिम्टम ही ये है कि परेशान कुन हिचकियाँ सख्त तरीन हालात में किसी तरीके से जो काबू में ना आ रही हों तो आपको हाइड्रोसायनिक एसिड 30 में लेनी है। नंबर 9 पर है जिनकम वेलेरियाना 30। ये भी इसी तरह की सिम्टम पर है कि जब हिचकियाँ किसी तरह काबू ना आ रही हों, कोई सिम्टम क्लियर भी आपके सामने और नहीं है, कोई कॉज, तो आप ये दे सकते हैं। नंबर 10 पर है रेनन क्यूलस बल्ब 30। ये आप तब इस्तेमाल करते हैं अगर शराब के ज़्यादा इस्तेमाल से, अल्कोहल का बहुत ज़्यादा कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद अगर उनको हिचकियाँ आ जाती हैं, अगर ये कॉज है तो आपको ये मेडिसिन यूज़ करनी है सुबह, दोपहर, शाम, तो हिचकियाँ ख़त्म हो जाएंगी। ये थी आज की वीडियो। फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ किसी और वीडियो में। ओके, खुदा हाफिज़, बाय बाय।